নমস্কার বন্ধুরা পি এম কিশনে বড়ো ঘোষণা আজ ষোলোই ফেব্রুয়ারি একেবারে ফাইনাল তারিখ দিয়ে দিলেন ফেব্রুয়ারির শেষে বা লাস্টে ফেব্রুয়ারির লাস্টে কিন্তু আপনাদের অ্যাকাউন্টে পি এম কিশনের ষোলোতম কিস্তির টাকাটি আসছে তো বন্ধুরা কবে ষোলোতম কিস্তির টাকাটি আপনাদের অ্যাকাউন্টে আসবে সেটি জানতে হলে আপনাদের একটি প্রমাণ দেখাবো সেখানে আপনারা সেই ভিডিওটি দেখলেই আপনারা জানতে পারবেন যে কবে ফেব্রুয়ারি মাসের শেষে কত তারিখে আপনাদের অ্যাকাউন্টে পি এম কিষানের ষোলোতম কিস্তির টাকাটি আপনাদের ব্যাঙ্ক অ্যাকাউন্টে আসবে তো বন্ধুরা তার জন্য ভিডিওটিকে সম্পূর্ণ দেখতে হবে না হলে কিন্তু কিছুই বুঝতে পারবেন না আরেকটি কথা জোর দিয়ে বলেছেন যেটা ম্যান্ডেটরি করে দেওয়া হয়েছে পি এম যে সমস্ত কৃষকরা এখনও পর্যন্ত ই কেওয়াইসি করাননি যদি ই কেওয়াইসি না করান তাহলে এই ষোলোতম কিস্তির টাকা আপনাদের যে ফেব্রুয়ারি মাসে শেষে দেওয়া হবে সেটা কিন্তু আপনারা পাবেন না তার জন্য আপনাদের কিন্তু ই করা বাধ্যতামূলক কোথায় গিয়ে ই করতে হবে ভিডিওটি দেখলেই সম্পূর্ণ বিষয়ে ক্লিয়ারভাবে জানতে পারবেন তো ভিডিওটিকে স্কিপ না করে সম্পূর্ণ মনোযোগ সহকারে দেখবেন তাহলেই বিষয়টিকে ক্লিয়ারভাবে আপনারা জানতে পারবেন তো বন্ধুরা শুরু করছি শুরু করার আগে আপনাদের কাছে ছোট্ট রিকোয়েস্ট যদি চ্যানেলে নতুন দর্শক হয়ে থাকে তো চ্যানেলটিকে সাবস্ক্রাইব করে পাশে থাকা বেল নোটিফিকেশনটি অন করে রাখবে এরকমই নিত্য নতুন ভিডিও আপডেট সর্বপ্রথম পাওয়ার জন্য চলুন বন্ধুরা শুরু করছি जैसा कि आप सभी लोग सीएसी बीच बीच में आप सभी लोगों के लिए कुछ इस तरीके के बहनों से, से और इस बार जो हम बात करने वाले है और जो हम इस बार जो चर्चा करना चाह रहे हैं वो पीएम किसान सम्मान निधि योजना को लेकर और इस चर्चा में शामिल रहे हैं हमारे साथ श्री मनोज कुमार गुप्ता सर जो एडवाइजर है एग्रीकल्चर एंड वेलफेयर डिपार्टमेंट स्वागत है सर आपका नमस्कार नमस्कार बहुत शुक्रिया सर इस अपना कीमती समय देने के लिए और इस चर्चा में हमारे साथ शामिल हो रहे हैं सार्थिक सचदेव देव सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं है के और इस इनिशिएटिव को सीएससी के हवाले से देख रहे हैं बहुत स्वागत है आपका थैंक यू सो मच तो सर बातचीत की हम शुरुआत आगे करें और उससे पहले हम आगे बढ़े ये जो हम इस बार जो डिस्कशन करना चाह रहे हैं जो आपसे जानना चाह रहे हैं क्योंकि आप स्पॉटर और डिपार्टमेंट को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो एक बार सर फिर से हम बहुत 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 ग्राउंड से समझना चाहेंगे कि ये पीएम किसान सम्मान निधि योजना आखिर है क्या धन्यवाद रवि जी और आपके माध्यम से जो भी हमारे CAC के जुड़े हुए हैं सारे लोगों को नमस्कार प्रधानमंत्री कृषि सम्मान निधि योजना एक बहुत महत्वपूर्ण योजना है जिसको प्रधानमंत्री जी आदरणीय मोदी जी ने

अप्लीकेबल है जिनके पास अपनी किसानी खेती योग्य भूमि है तो तीन सीजन है, हमारे यहाँ खेती के तीन सीजन होते हैं एक तो हमारा रबी होता है जिसको कि विंटर सीजन में होता है तो हम की जो खेती के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है उसके लिए हम अक्टूबर या नवंबर के मंथ में पैसा एक इंस्टॉलमेंट रिलीज करते हैं दूसरा हमारा जो समर जायद जायद्राफ होती है जो समर का ड्यूरेशन होता है उसके लिए हम फरवरी में में मंथ रिलीज करते हैं फरवरी और मार्च के मंथ में और फिर हमारा जो आपका खरीफ सीजन होता है जो की मानसून के साथ लिंक होता है हम उसके लिए मई में लगभग जो है रिलीज करते हैं तो इस तरह से हमारे जो है जो भी किसान है जो योग है जिनके पास खेती खेती योग्य भूमि है छह हजार रुपए प्रति वर्ष तीन इंस्टॉलमेंट में दो दो हजार के उनको लाभ मिलता है जी बहुत शुक्रिया सर ये तो ये तो बहुत फैक्ट है लेकिन एक चीज थोड़ा सा और समझना है कि जो पहले कुछ दी जाती थी और जो अभी हम दे रहे हैं जो आपने बताया कि दो दो हजार के एक इंस्टॉलमेंट में दी जा रही है तो सर चैलेंज किस तरीके का आ रहा है और इसको लेके किस तरीके का किसानों में रुझान दिख रहा है आप चैलेंज ऐसा ऐसा कोई स्पेशल विशेष कोई चैलेंज तो ऐसा नहीं है और क्योंकि इसमें हमारे लगभग जो आज के समय में जो अभी हम सिक्स इंस्टॉलमेंट रिलीज करने वाले हैं फरवरी के अंत में लगभग हमारे पास आज अभी करीब नौ करोड़ फार्मर्स उसमें योग्य हैं जिनको ये लगभग हमारा सुलावा इंस्टॉलमेंट मिलेगा शुरुआती तौर पर जब ये स्कीम हमने लॉन्च किया था और जब हमने जो बेनिफिट दिया था तो जो भी हमारे पास स्टेट गवर्नमेंट से डेटा आए थे और उसके बेसिस पे हम लोगों ने स्टार्ट किया था लेकिन बाद में उसको जैसे हमने कुछ क्राइटेरिया थे तो उसको ये ऐसा कोई नया क्राइटेरिया नहीं था उसको हम लोगों ने इम्प्लीमेंट किया जैसे लैंड

बैंक अकाउंट रखा गया कि अगर हम उसमें पैसा देने के लिए तो उसके लिए सरकार के पास या हमारी जो पीएम किसान योजना में किसी के बैंक अकाउंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती है हम सिर्फ उसका आधार सीडेड जो बैंक होता है वो आधार सीडेड बैंक अकाउंट में पैसा डाल देते हैं तो बहुत फार्मर्स जो हमारे हैं उन्होंने आधार बैंक का अकाउंट करवा लिया है और जैसे ही बैंक अकाउंट में आधार सीट हो जाता है हम उनको सारा का सारा पैसा उनको हम रिलीज कर देते हैं तो कुछ फार्मर्स ऐसे हैं जिनका आधार सीडेड नहीं है तो अगर वो भी कर लेंगे तो उनको भी हम उनकी सारी जो भी एक रुकी हुई जो किस्तें हैं वो भी मिल जाती है और जो हमारा तुरंत जो इंस्टॉलमेंट आगे वाला है वो उनको रेगुलर मिल जाएगा एक चीज और मैं आपको बताना चाहूंगा कि ईके वाईसी चूंकि ई के वाई सी से यह होता है कि वो चूंकि पांच साल पहले से हमने स्कीम चलाए हैं तो वो बंद जो जो व्यक्ति हैं फार्मर हैं वो उनकी क्या स्थिति है वो वही आदमी हैं जिनके नाम से जो है जिनका आधार लगा हुआ है जिनके आधार से वो पीएम किसान स्कीम मिल रही है वही व्यक्ति है या कोई दूसरा आदमी उनका जो है आधार लेके यूज कर रहा है इसके लिए हम लोगों ने ई के वाई सी को मैंडेटरी किया है तो ई के वायसी मैडेट्री से इससे क्या हो जाता है कि जो भी किसान हमारे यहाँ रजिस्टर होते हैं उन्हीं को पैसा जाता है और उन्हीं के आधार सीडेड बैंक अकाउंट तो तो जो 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 हमारी सरकार जो सरकार सरकार मोदी जी की में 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 होता है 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 कि हमें जो है किसी भी एनी सीधे सीधे से पैसा वो किसानों को को के बैंक खाते में सीधे चला जाए उस तो पूरे सिस्टम को ये करता है। तो इस प्रोसेस में कुछ ऐसे लोग हैं है, है। अपना बुजुस्ते सोलोतम किस्ती टे मनोज कुमार गुप्त যিনি এগ্রিকালচার ডিপার্টমেন্টের কার্যকর্তা তিনি কিন্তু বলে দিলেন যে পি এম কিষাণের ষোলোতম কিস্তির টাকা কবে দিতে পারে তো সে নিয়ে কিন্তু বললেন যে ফেব্রুয়ারি মাসের আন্ত মে মানে ফেব্রুয়ারি মাসের শেষের দিকে কিন্তু টাকাটি আপনাদের দিয়ে দেবে কৃষকদের তো বন্ধুরা আমরা যদি সেই অনুযায়ী ডেট লক্ষ্য করি তাহলে কিন্তু আমাদের বিগত বছরের দিকে যেতে হবে যেমন দু সালে যে ফেব্রুয়ারি মাসে কিস্তির টাকা দেওয়া হয়েছিল সেই কিস্তিটির টাকা যেটা দেওয়া হয়েছিল কত তারিখে সেটা দেওয়া হয়েছিল সাতাশে ফেব্রুয়ারি সে অনুযায়ী এবারেও দু হাজার চব্বিশ সালে আমাদের কিন্তু ষোলোতম কিস্তির টাকাটি দিয়ে দিতে পারে সাতাশে ফেব্রুয়ারিতে তো বন্ধুরা আপনারা এখানে বুঝতে পারলেন যে ষোলোতম কিস্তির টাকা তাহলে সাতাশ তারিখ দেওয়ার একটা প্রবল চান্স রয়েছে অফিসিয়ালিভাবে এখনও বলেনি কিন্তু ফেব্রুয়ারি মাসের শেষে কিন্তু বা লাস্টে কিন্তু টাকাটি আপনাদের দিয়ে দেবে তো এমনটাই কিন্তু বল তারও সঙ্গে বন্ধুরা আরেকটি কথা কিন্তু এখানে জোর দিয়ে বলেছেন যে সমস্ত কৃষকরা এখনও পর্যন্ত ই কে করাননি ই কে যদি আপনারা না বোঝেন তাহলে আপনাদের সোজা ভাষায় বোঝাচ্ছি যে যে সমস্ত কৃষকরা দু সালে এই প্রকল্পটি বা এই যোজনাটি চালু করা হয়েছিল সেদিন থেকে যদি সুবিধা পেয়ে থাকেন তাহলে এর জন্য আপনাদের ই কেওয়াইসি করাতে হবে যেমন আপনাদের সঠিক কৃষকের কাছে সঠিক পয়সা পৌঁছাচ্ছে কি না তার জন্য সরকার যাচাইয়ের কাজ করছে তার জন্য আধার নাম্বার দিয়ে আপনাদের ই কে করতে হচ্ছে বা আপনি সঠিক লোক কিনা বা আপনাদের নিজের জমি আছে কিনা না তার জন্যে কিন্তু ই কেওয়াইসি আপনাদের করতে হচ্ছে মানে ফিঙ্গার প্রিন্ট দিয়ে আপনাদের বায়োমেট্রিক দিয়ে করতে হবে সেটা কিন্তু আপনারা যে কোনো সিএসসি সেন্টারে গিয়েও করতে পারেন বা আপনারা নিজের বাড়ির মোবাইলটি দিয়ে বা নিজের হাতের মোবাইলটি দিয়েও আপনাদের যদি বায়োমেট্রিক থেকে থাকে সেক্ষেত্রে কিন্তু আপনারা করতে পারবেন যদি আপনারা না করেন তাহলে যে কোনো কম্পিউটার দোকান বা সিএসসি দোকানে গিয়েও আপনারা কিন্তু করতে পারেন তো ই করা কিন্তু বাধ্যতামূলক যদি আপনারা এখনও পর্যন্ত ই কেওয়াইসি না করেন তো অবশ্যই বন্ধুরা আপনারা ই করে নেবেন নাহলে কিন্তু ষোলোতম কিস্তির টাকা আপনারা 方便呢。